दोस्तों, अगर आपको भी भयंकर खांसी आ रही है, गले में दर्द है, गला बैठा हुआ है, बलगम की समस्या है, तो आज हम आपको बहुत ही आसान और कारगर देसी नुस्खा बताएंगे। इस नुस्खे को आप बड़ी आसानी से अपने घर पर ही तैयार कर सकते हो। दोस्तों, सबसे पहले आपने क्या करना है, एक अदरक का टुकड़ा लेकर अदरक का रस निकाल लेना है। लगभग 1 से 2 चम्मच आपने अदरक का रस निकाल लेना है। दोस्तों, अगली सामग्री जो आपने इस नुस्खे को बनाने के लिए लेनी है वो है 1 चम्मच शहद। 1 चम्मच शहद लेकर आपने अदरक के रस में मिला देना है और इस नुस्खे का सेवन करना है। आपकी भयंकर से भयंकर खांसी, बलगम और गले में दर्द की समस्या बिल्कुल ठीक हो जाएगी।